माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल के ये हिडन टिप्स जो आपको शायद ही पता हो। आप देख सकते हो कि मैं जिस भी सेल को क्लिक कर रहा हूँ उस सेल का एंटायर रो और कॉलम इजीली हाईलाइट हो पा रहा है। तो चलिए जानते हैं शॉर्ट वीडियो में आप इसे किस प्रकार से कर सकते हो। तो सबसे पहले आपको यहाँ से पूरे एंटायर सेल को सिलेक्ट कर लेना है और कंडीशनल फॉर्मेटिंग को क्लिक करके न्यू रूल पे चले जाना है। देन यहाँ पे आपको यूज अ फॉर्मूला को क्लिक करके यहाँ पे इस फॉर्मूला को टाइप कर लेना है जो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, जिससे आप इजीली कॉपी कर सकते हो। अब आपको फॉर्मेट को क्लिक करके फिल पे चले जाना है और यहाँ से किसी भी कलर को सेलेक्ट कर लेना है। अब आप कीबोर्ड के हेल्प से F9 की को होल्ड करके माउस कर्सर से किसी भी सेल को क्लिक करोगे उस सेल के इंटायर रो और कॉलम इजिली हाईलाइट हो जाएगा।